Start with the discussion of this chapter, sorry, this set A question paper, right? I am reading the question first. If you know the answer, you can also give me. If you have any controversial answer, you can also discuss it with me. But I am speaking out the answers along with, right? Listen to the questions very carefully. The stamens represents what? Stamens of the flower. They represent the mega microsporangium, microsporophyll, male gametophyte, or the male gametes. Stamen represents microsporangium, microsporophyll, male gametophyte, male gametes. Yes, answer number four, that is microsporophylls, correct. Then is microsporophyll. And the next is, a diathecous anther consists of dash microsporangia and dash in each lobe. Do cheeze thi. Diathecous anther mein first blank aapne fill karni hai for the number of microsporangia. And second blank aapne fill karni thi for dash in each lobe. So how many are the microsporangia? There are how many microsporangia? Yes, it's one microsporangia. Okay, answer number is one. Okay, there are four microsporangia. What are the microsporangia? They are pollen sac. Hai na? Diathecous anther ki baat kari hai. Toh ye diathecous hai. Toh iske andar char microsporangia hai. ठीक है, डैश इन ईच लोब, एक लोब में कितने हैं? टू. सो दिस इज आंसर फोर टू. राइट, आई टोल्ड यू टू हैव द गुड मार्क्स इन एमसीक्यू पेपर, यू ऑलवेज फिल योर आंसर देन गो विद द ऑप्शंस. ठीक है, आप अपना आंसर पहले इसमें डालो, फिर उसके बाद अपने ऑप्शंस चेक करो कहां पे आते हैं. आइडेंटिफाई द लेबल्स ए टू ई इन द फॉलोइंग डायग्राम. दिस इज द डायग्राम ऑफ द एंथर्स क्रॉस सेक्शन. ये अगर आपको दिख रहा है यहाँ पे, this is the anther's cross section, if you can see. Anji, you can see this, right? This diagram. Now here A, that is the outermost. Outermost kya hai? Layer, that is epidermis, right? Then second is outermost ke baad kya aati hai? Endothelium. Fir uske baad middle layer C hai. D andar wale hain. Andar matlab iske andar jo wo ek cluster banate hain. So that was microspore mother cells. And E, that is the around this microspore mother cell, कौन सी layer होती है? Tapetum. So that is E, tapetum. Answer is four. Correct, Shivam. Next is, which of the following statement regarding the structure of the microsporangia are correct? इनमें से आपको correct वाली ढूंढनी थी. जैसे जैसे read करते रहते हैं, साथ साथ ही उनकी options में tick लगाते रहते हैं. This is correct or wrong. Okay? So answer is first A वाला. Yes, Shivam, it's correct. Microsporangium is generally surrounded by four layers, correct? Outer three layers perform the function of the production and the dehiscence of the anthers, correct? Okay. Third is cells of the tapetum undergo meiosis and produce microspore tetrads. Is it correct? Cells of tapetum produces a microspore tetrad. Tapetum नहीं बनाते, अंदर sporogenous mass होता है, वो MMC बनाता है. तो थर्ड वाला रॉन्ग था स्टेटमेंट. वन एंड टू आर करेक्ट. आंसर फॉर दिस इज ए. ओके, मैच द कॉलम वन एंड टू. दे आर द पार्ट्स एंड द डिस्क्रिप्शन ऑफ द पार्ट ऑफ द दिस ओव्यूल. ओके, द फर्स्ट वन इज फ्यूनिकल. व्हाट इज फ्यूनिकल? स्टॉक ऑफ द ओव्यूल, है ना? दैट इज करेक्ट आंसर शिवम. अगेन बी आंसर राइट. फ्यूनिकल इज द स्टॉक ऑफ द ओव्यूल. हाइलम क्या है? रीजन वेयर द बॉडी ऑफ द ओव्यूल फ्यूजेस विथ फ्यूनिकल. ठीक है, इंटेग्यूमेंट्स क्या है? दीज आर द आउटर प्रोटेक्टिव लेयर्स ऑफ द ओव्यूल. देन चलाजा क्या है? व्हाट इज चलाजा? बेसल पार्ट, वी कैन से. ठीक है, एंड योर सेलस क्या है? दैट इज द मास ऑफ द पैरेन्काइमा सेल्स. ठीक है, सो यू मैच इट ऑन द टेबल ओनली एंड देन यू फाइंड द आंसर. ओके, टेबल पे ही मैचिंग, जैसे हम पहले छोटी क्लासेस में करते थे ना, इधर ए बी सी दिया हुआ है, इधर वन टू थ्री दिया हुआ है, तो मैचिंग ऐसे सीधी करा करो पहले टेबल में, फिर उसके बाद उसकी ऑप्शन आंसर्स जो भी आपके पास है उनमें से देखो. ठीक है, नेक्स्ट इज सिलेक्ट द मिसमैच पेयर. स्टोरेज ऑफ द पॉलन ग्रेन्स दैट इज एट 196 डिग्री सेंटीग्रेड. हाँ, दैट इज एट -196 डिग्री सेंटीग्रेड, सही है. ठीक है, नेक्स्ट इज आंसर क्या दिया इसने? फोर्थ, करेक्ट है. हाँ जी, नेक्स्ट इज पॉलन एलर्जी दैट इज विथ कैरेट ग्रास पार्थीनियम. यस, चैस्मोगेमस फ्लावर्स एक्सपोज एंथर्स एंड स्टिग्मास, करेक्ट. बाय चैस्मोगेमस कौन से होते हैं? करेक्ट है, क्लिस्टोगेमस होते हैं जो बंद रहते हैं.
जीनोगैमी इज सेल्फ पॉलिनेशन? नहीं है, वेरी राइट. हाँ जी मनकीरत, यू हैव अ क्वेश्चन. हाँ जी बोलो. हम साथ में क्वेश्चन बोल दो, हाँ जी कौन कौन सा क्वेश्चन करवा रहे हो, मतलब क्वेश्चन नंबर बोल दो एक बार. सिक्स्थ क्वेश्चन, दिस वाज सिक्स्थ क्वेश्चन. ओके मैम, यू हैव द अदर सेट ऑफ क्वेश्चन पेपर विद यू. एक्चुअली आई विल बी पुटिंग ऑल द पिक्स ऑफ द बोथ द सेट इन योर ग्रुप, ओके, बट लेट मी डिस्कस इट फर्स्ट ताकि आप अपने आप भी सॉल्व कर पाओ इसको एक बार, ठीक है. मैंने इसमें खुद से सॉल्व किया हुआ है तो आपको मैं एक बार अनसॉल्व वाला भेजूंगी और आप खुद भी कर सकते हैं उसको सॉल्व, ठीक है. थोड़ा लेट भेजूंगी ताकि आपको भूल जाए इसके आंसर, फिर इसके बाद देखना क्या. ओके नाउ कंटिन्यूइंग फर्दर, सेवेंथ क्वेश्चन. द इमेच्योर मेल जर्म सेल्स अंडरगो डिवीजन टू प्रोड्यूस स्पर्म्स बाय द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस. चूज द करेक्ट वन विद रेफरेंस टू द अबव. अबव इज द इंफॉर्मेशन, यू हैव टू चूज द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम हियर. Spermatogonia have 46 chromosomes and always undergo meiotic cell division. Is it correct? Spermatogonia have 46 chromosomes, always undergo meiotic cell division. Correct or not? Put your thumbs up and thumbs down. Shivam is saying option 3. Okay, Shivam, that is a correct answer. But is the first one correct or not? What is wrong in the first statement? Anji Shivam, mujhe bataiye, what is wrong in the first statement? यहाँ पे मियोसिस होना चाहिए था, रॉन्ग हो गया. सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट हैव 23 क्रोमोसोम्स एंड अंडरगो सेकेंड मियोटिक डिवीजन. Secondary spermatocyte have 23 chromosomes and undergo the second meiotic division. 23 होते हैं, second meiotic division भी इसी में ही होती है, तो ही होगा बनता है ना. हाँ meiotic होता है second. Next is spermatozoa are transformed into spermatids. Is it correct? The spermatozoa are transformed into spermatids. उल्टा है, spermatids are transformed into spermatozoa. ओके तो यही बस टर्म्स आपको क्लियर करनी, कंसेप्ट्स हैं, ठीक है, ये कंसेप्ट्स हैं सारे. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 8 फ्रॉम सेट ए अगेन. सेमिनिफेरस टिब्यूल्स आर लाइंड बाय व्हिच लाइनिंग इज देयर फॉर द सेमिनिफेरस टिब्यूल्स. इन द टिश्यूज यू हैव ऑलरेडी स्टडीड फॉर वेयर द इंपॉर्टेंट थिंग्स हैव टू बी ट्रांसपोर्टेड, देयर इज ऑलवेज क्यूबॉइडल एपिथेलियम, जैसे हमने किया था फिलोपियन ट्यूब्स में भी. आंसर इज करेक्ट शिवम, दैट इज क्यूबॉइडल टर्मिनल एपिथेलियल सेल्स, राइट. Sertoli cells are regulated by the pituitary hormone known as Sertoli cells. कौन सा pituitary hormone होता है? LH, GH, FSH या prolactin? LH होता है Sertoli के लिए. It's FSH. FSH. Yes, Shivam, correct. It is FSH. Yes. Then there was a diagram for the labeling. This was a diagram of testes. If you can see, just a second, I will zoom it in. हाँ जी, दिस इज द डायग्राम. ओके द वेरियस पार्ट्स हेयर, आपको थोड़ा शायद मिरर इमेज नजर आ रहा होगा. व्हाट इज दिस पार्ट ए हेयर? एपिडाइडमिस का अपर पार्ट, दैट इज अ कैपेट, कैप लाइक स्ट्रक्चर, कैपुट बोलते हैं इसको. और लोअर पार्ट होता है, यहाँ पे क्या लेबल किया हुआ है? ई, ई को लेबल किया हुआ है, तो दैट इज ई वाला पार्ट है कॉडा एपिडाइडमिस, ठीक है. व्हाट इज दिस बी एंड सी देन? जी एंड एफ ऑल्सो. डी बी, डी क्या है बोलो, डी क्या है? डी क्या है? डी इज वास्ता डिफरेंशिया. यस यस शिवम, नाउ यू टेल मी व्हाट इज बी. बी क्या है मैम? बी वास्ता डिफरेंशिया है. डिफरेंशिया, वेरी नाइस. एंड सी क्या है मैम? सी रेटेड एस्टेस है. रेटेड एस्टेस है. जी क्या है? जी एंड एफ रह गए. एफ क्या बोले? एफ क्या मैम? एफ एफ F seminiferous tubules है. Seminiferous tubules, very good. And G, that is the उसके अब अगर आपको पता चल रहा है tunica, हाँ वैसे very good. That is tunica. हाँ जी. अब अगर यहाँ पे supposing आपको ये सारी labeling में एक आधा part नहीं समझ आता, whatsoever the options you have been given, ये options भी ऐसे ही सारी दी हुई थी, बहुत सारी options given थी यहाँ पे,
तो ये ए इसके साथ मैच करता है, बी इसके साथ मैच करता है, वगैरह वगैरह। तो टिल जी पूरा लेबलिंग गिवन था। और आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे, सिंपल पहले डायग्राम पे लेबल खुद करके देख लिया करो, ठीक है? फिर उसके बाद जो जो पार्ट्स आपके मैच कर रहे हैं यू गो विद दोस। अगर एक आधा नहीं भी आता यू लीव दैट, है ना? आपको ऑप्शंस में से आंसर मिल जाएंगे, मोस्ट प्रोबेबली 99% चांसेस आर कि ऑप्शन में से आंसर मिल जाता है ऐसे, ठीक है? ओके, नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। द फर्स्ट स्टेटमेंट इज द स्ट्रोमा ऑफ ओवरी इज अ टाइप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू, इज इट करेक्ट और नॉट? द स्ट्रोमा ऑफ ओवरी इज अ टाइप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू, हाँ जी बताओ, एनीवन रेज योर हैंड? तुषार, विदिशा, यशिका, तुषार आपका कौन सा सेट था? ए, हाँ जी तुषार बोलिए। हमें यही था, यही था, हमें ठीक है, बी था। चलो इसका आंसर बताओ। The stroma of the ovary is a type of epithelial tissue. Is it epithelial tissue which is there in the stroma of the ovary, or it is a connective tissue? Stroma होता है उसके अंदर, epithelial space जो भरी हुई ovary के अंदर भी, उसके अंदर क्या क्या होता है? Connective tissue होता है कि epithelial होता है? Epithelial होता है, epithelial होता है। शिवम, हाँ जी, हाँ जी शिवम, टाइप ऑफ एपिथेलियल टिश्यू फाउंड इन द स्ट्रोमा ऑफ द ओवरी, ठीक है? डन, ठीक है। तो आपको नंबर याद है बच्चों के? हाँ जी, मैं नंबर याद है बच्चों को जितने हैं? नहीं याद है बेटा मेरे को, तो सेट सोटा नंबर कुछ भी नहीं याद है किसी को। चलो यू जस्ट करेक्ट योर आंसर्स, एंड इफ यू हैव एनी कंट्रोवर्शियल आंसर फॉर यू योरसेल्फ, लाइक यू आर, यू हैव गिवन सम अदर आंसर एंड आई हैव मार्क्ड सम अदर वन, वी कैन हैव अ डिस्कशन ऑन दैट, एंड सो दैट आई कुड ऑल्सो लुक ऑन टू फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू। हो सकता है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कुछ गलत हो सकता है आपका गलत हो, ठीक है? So you just discuss with me. Okay, next is milk secreting from the cells of the alveoli of the mammary lobes reaches nipple through the lactiferous duct. Isme aapko arrange karna tha through the lactiferous duct, which is labeled as L, mammary duct, which is labeled as M, then mammary tubules as T and ampulla as A. ठीक है, अब इसको following order, correct order में आपको place करना है। हाँ जी बताइए। आंसर शिवम इज करेक्ट, हाँ जी बोलो। पहले लोब्स आएंगे, पहले ट्यूब्यूल्स आएंगे, पहले ट्यूब्यूल्स आएंगे, है ना? फिर उसके बाद मेमोरी डक्ट्स आएंगी। एल्वियोली दिया ही नहीं है हमें, दिया है लैक्टिफेरस डक्ट दिया है, मेमोरी डक्ट दिया है, मेमोरी ट्यूब्यूल दिया है, और मेमोरी एम्पुला दी। आवाज नहीं आ रही, हाँ जी। नाउ इज इट क्लियर द अरेंजमेंट, दैट इज टी एम ए एल, आंसर इज वन। 13th क्वेश्चन, यूरेथ्रल मीटर्स रेफर्स टू, What does it refer to? Yes, urethral meatus क्या होता है? Answer 3, very good Shivam, correct. मैंने बताया ना कुछ अच्छे बच्चों के पहले 20 तो बिल्कुल टिक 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 थे, अगले 20 में बिल्कुल क्रॉस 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 थे। Urethral meatus, that is an external opening of the urinogenital duct. Okay, read the statements below and match them to their respective technologies. टेक्नोलॉजीज आपको नेक्स्ट पेज पे दी हुई थी, यहाँ पे जी आई एफ टी, जेड आई एफ टी, ए आई, आई सी एस आई, आई यू टी, आई बी एफ, आई वी आई एंड इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ठीक है? इनमें से आपने बतानी है मुझे।
आंसर क्या बोला आपने, करेक्ट है आपका शिवम. ओके रीड द स्टेटमेंट्स. कलेक्टेड गैमेट्स आर मेड टू फॉर्म जायगोट इन द लेबोरेटरी. कौन सा टेक्निक है ये? हाँ जी, कलेक्टेड गैमेट्स आर मेड टू फॉर्म जायगोट इन द लेबोरेटरी. कौन सा टेक्निक है, नेम द टेक्निक. वो तो फेलोपियन ट्रांसफर है, ZIFT तो ट्रांसफर होता है. हाँ जी, IVF. IVF, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन. फर्टिलाइज करवाया. मैम आप अनम्यूट कर दो सबको, ऐसे फिर ना हैंड रेस करना पड़ता है. ओके जस्ट होल्ड ऑन. हाँ जी, कैन यू अनम्यूट योरसेल्फ नाउ. हाँ जी ठीक है मैम. ओके हाँ जी, सो दिस इज कलेक्टेड गैमेट्स आर मेड टू फॉर्म जायगोट इन द लेबोरेटरी IVF, राइट. नेक्स्ट इज जायगोट और अर्ली एम्ब्रियो विद अप टू 8 ब्लास्टोमेयर्स इज ट्रांसफर्ड इनटू द ओविडक्ट. जायगोट और अर्ली एम्ब्रियो विद अप टू 8 ब्लास्टोमेयर्स इज ट्रांसफर्ड इनटू द ओविडक्ट. व्हाट इज द टेक्निक कॉल्ड? ZIFT. ये है ZIFT. जायगोट विद मोर देन 8 ब्लास्टोमेयर्स इज ट्रांसफर्ड इनटू द यूटरस. कौन सा है? यूट्रस में डाला लेकिन जायगोट विद IUT. हैं? IUT, इंट्रायूटराइन ट्रांसफर. ये हमने डिस्कस किया था और मैंने बहुत एम्फसाइज किया था तब भी कि जो आपका बिफोर 8 ब्लास्टोमेयर्स की स्टेज आएगी दैट इज थ्रू ZIFT एंड 8 ब्लास्टोमेयर्स की स्टेज जो आती है दैट इज थ्रू IUT. नेक्स्ट इज फ्यूजन ऑफ द गैमेट्स इन द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट. मैम इन वीवो फर्टिलाइजेशन. In vivo fertilization, IVF, that is in vivo यहाँ लिखा है. एक IVF लिखा था, that was in vitro. ठीक है, यहाँ पे दो लिखे हैं, एक IVF लिखा है, एक पूरा full form में लिखा है in vivo fertilization. IVF in vitro को IVF लिखा है, in vivo अलग से लिखा है. तो यहाँ पे IVF आना था, यहाँ पे आना था in vivo fertilization. Yes. Okay, next is क्योंकि ये natural reproductive tract में हो रहा है, laboratory में नहीं हो रहा, इसलिए विट्रो नहीं है. ठीक है, ट्रांसफर ऑफ द ओवम फ्रॉम अ डोनर टू द ओविडक्ट ऑफ द रिसिपिएंट. ओवा ट्रांसफर कर रहे हैं. गिफ्ट गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर. गैमेट है ना ओवा, सो दैट इज GIFT. स्पर्म इज इंजेक्टेड इनटू द ओवा इनटू द इन विट्रो. स्पर्म इज इंजेक्टेड. ICSI सीधा ही है, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन. खुद वर्ड ही बोल रहा है, स्पर्म इज इंजेक्टेड, तो स्पर्म इंजेक्शन. ठीक है, नेक्स्ट इज द कलर बेस्ड कंट्रास्टिंग ट्रेट्स. दिस वाज अ गुड क्वेश्चन. द कलर बेस्ड कंट्रास्टिंग ट्रेट्स इन 7 कंट्रास्टिंग पेयर्स स्टडीड बाय मेंडल इन पी प्लांट वर. बताओ. हाँ जी, यू राइट द आंसर शिवम. डोंट स्पीक, राइट द आंसर, डोंट स्पीक. हाँ जी, द कलर बेस्ड कंट्रास्टिंग ट्रेट्स इन 7 कंट्रास्टिंग पेयर्स स्टडीड बाय मेंडल इन पी प्लांट वर. ओके शिवम हैज गिवन द आंसर. बताओ मुझे, नंबर गिवन है 1, 2, 3, 4, कितने थे द कलर बेस्ड कंट्रास्टिंग ट्रेट्स आउट ऑफ 7 कंट्रास्टिंग पेयर स्टडीड बाय मेंडल. चार लिए थे उन्होंने कलर बेस्ड. शिवम दो कौन से थे आप बताएंगे? व्हाट वर द टू कंट्रास्टिंग ट्रेट्स? Contrasting traits, बेटा. Trait in his language was used the word ना for the character. मैं pod color और flower color. हाँ क्या बोल रहे हो? Pod color और flower color. बस pod color, flower color. तो seed color कहाँ गया? वो अच्छा हाँ. तीन थे. हाँ तीन चीजें उसने color base पूछी थी. Okay next is on crossing. ये question भी बताइए मुझे. On crossing two heterozygous tall plants, are like this, capital T, small t, a total of 500 plants were obtained. ठीक है, on crossing two heterozygous plants, इनको हमने cross किया, 500 plants were obtained in F1 generation. What will be the respective number of the tall and dwarf plants obtained in F1 generation? Your answer is correct, Shivam. But anyone else who can tell me the calculations also? सारे ही होंगे टॉल. उसे बोला ऑन क्रॉसिंग टू हेटरोजाइगस टॉल प्लांट्स.
हाँ तो क्या हो गया, उसने तो हमें सिंपल सीधा ही पूछ लिया ना कि हमने ये दो हेटरोजाइगस को क्रॉस करवाया, 500 प्लांट्स मिले हैं। हाँ तो अब मुझे बताओ टॉल कितने होंगे और ड्वार्फ कितने होंगे एफ वन। फाइव हंड्रेड टोटल ऑर्गेनिजम्स ऑफ एफ वन जनरेशन। हाँ जी, हाउ विल यू कैलकुलेट आउट द नंबर ऑफ द टॉल एंड द ड्वार्फ ऑर्गेनिजम्स? एनीवन ऑनलाइन? तुषार, विदिशा, यशिका, समृद्धि। मैम फेनोटाइपिक रेशियो से निकालेंगे। मैम वो 3:1 होती है। 3:1 आती है। हाँ तो 3/4 × 500 करके टॉल आ जाएगा। यस वेरी नाइस, दिस इज द क्रॉस। ठीक है, हेटरोजाइगस क्रॉस उसने बनाया है, दो पेरेंट्स ही हैं। हमारे लिए ये क्रॉस हम कब पढ़ते हैं? जब हमने एफ टू जनरेशन बनाते हैं। ठीक है, हमें वहां पे उन्होंने बोला है, क्योंकि ये डील किससे कर रहे हैं? सिर्फ टॉल और ड्वार्फ। टॉल और ड्वार्फ क्या है? फिनोटिपिक रेशियो है, है ना? तो फिनोटिपिक रेशियो ऐसे में हमारे पास क्या आती है? 3:1, मतलब 3 out of 4 विल बी टॉल, 1 out of 4 विल बी ड्वार्फ। यही है, और हमें टोटल नंबर ढूंढना है। सो 3 out of 4 out of 500 विल बी टॉल, है ना? 3/4 of 500 will be tall. So इसको cancel out किया, तो it is 125 and results into 375. 375 है. And this is 1 out of 4. So 1 out of 4 × 500, it is 125. 125 will be the dwarf organisms. So this requires some mathematical calculations and the concept. Got it? Next is, mother and father of a person with O blood group have A and B blood groups respectively. O blood group का कोई offspring है, mother और father के पास A और B है। ये mother है, ये mother है, ये father है। ठीक है, अब बताइए what would be the genotype of both mother and father? दोनों के पास small I होगा। यहाँ options दी हुई है, correct है answer शिवम आपका। Mother is homozygous for A blood group and father is heterozygous for B. Correct or not? Mother is homozygous for A, father is heterozygous for B. ठीक है, कैसे ठीक है? Homozygous है ये वाला, ये condition, और father बोल रहा है ये वाला है, heterozygous. तो होगा ये, इसके parents होंगे। मैंने ये बताया था आपको, जब आपको ऑफस्प्रिंग गिवन होता है तो आपने क्या करना है? ओ वाला पॉसिबल कब है? इसको छोड़ दो। ओ वाला पॉसिबल कब है? जब दोनों पेरेंट्स के पास आई नॉट होगा, स्मॉल आई भी लिख सकते हैं। ठीक है, दोनों पेरेंट्स के पास आई नॉट होगा तभी तो ये ओ वाला ऑर्गेनिज्म बनेगा। अब दूसरी चीज वो कह रहा कि ये ए है, ये बी है, ओ तो है नहीं है। ठीक है, तो दूसरा ए देने के लिए इसको हेटरोजाइगस बना दिया, इसको भी हेटरोजाइगस बना दिया, दोनों हेटरोजाइगस है। आंसर है आपका, बोथ मदर एंड फादर आर हेटरोजाइगस फॉर ए एंड बी ब्लड ग्रुप्स रिस्पेक्टिवली। राइट, नाउ द नेक्स्ट इज, ये हमारे पास फिर से एक पेडिग्री है। लेट मी शो यू जस्ट अ मिनट, आई हैव हाइडेड दिस आंसर विद माय थंब। हाँ जी, यू कैन सी दिस पेडिग्री एनालिसिस, व्हाट इज दिस? हाँ जी, एनालाइज दिस पेडिग्री एंड टेल मी व्हाट इज दिस। ऑटोसोमल, एलोसोमल, डोमिनेंट और रिसेसिव? मैम वो ऐसे नहीं कर सकते, उन्होंने मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी किया था तो वो ऑटोसोमल डोमिनेंट ही होती है। वो तो नाम लिख दिया है लेकिन नीचे भी तो आपको जस्टिफाई करना पड़ेगा ना, होगा तो वही चीज, क्योंकि एनसीईआरटी से उठाया है, जहां पे इसका नाम लिखा था एनसीईआरटी में वही से फ्लो चार्ट उठाया है। बट स्टिल यू विल बी जस्टिफाइंग थ्रू द फ्लो चार्ट, थ्रू दिस पेडिग्री एनालिसिस। हाँ जी गितेश, व्हाट इज इट? रिसेसिव क्यों होगा बच्चे? तो डोमिनेंट नहीं है, तो ये डोमिनेंट है और ये देखो, ये ऑटोसोमल डोमिनेंट है। एक देखो, हाँ ऑटोसोमल डोमिनेंट है ये। फर्स्ट जनरेशन में ये पेरेंट है मदर, ठीक है, मदर के 2 kids ये दोनों। आगे इसकी थर्ड जनरेशन बन रही है तो हमने यहाँ पे देखना है सिर्फ, ठीक है। सो दिस इज 1 इन सेकंड जनरेशन प्रेजेंट, इन थर्ड जनरेशन प्रेजेंट, तो क्या हो गया? डोमिनेंट। रिसेसिव इसलिए नहीं है क्योंकि किसी एक में भी एब्सेंट नहीं है, हमने एक कॉन्टिन्यूस जनरेशन में देखना है। आपको दिख रहा है सबको? हाँ जी, हमने किसी एक में देखना है, पहले सिर्फ डोमिनेंट रिसेसिव देखो। डोमिनेंट क्यों है? क्योंकि ये थर्ड जनरेशन में है, सेकेंड में भी है, मतलब उसके ही पेरेंट्स में है,
और उसी के ऊपर पेरेंट्स में भी है, तीनों में है तो डोमिनेंट हो गया। ठीक है, अब ऑटोसोमल क्यों है ये, क्योंकि सेम जनरेशन में मेल और फीमेल दोनों इन्फेक्ट हो रहे हैं और ऊपर सिर्फ फीमेल भी। अगर ये एलोसोमल होता तो फीमेल सिर्फ मेल को देती, फीमेल को ना देती, ये करेक्ट हमने पढ़ा ना क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस, सो दिस वॉज वॉट ऑटोसोमल डोमिनेंस। ठीक है, सो दिस इज ऑटोसोमल डोमिनेंस। वन सेकेंड, हाँ जी क्लियर है। हाँ जी ऑटोसोमल क्यों है, ऑटोसोमल इसलिए है क्योंकि सेम जनरेशन में ये मेल और फीमेल दोनों को इन्फेक्ट कर रहे हैं। देखो है ना, दोनों इन्फेक्ट हो रहे हैं ना, सेकंड जनरेशन मेल भी और फीमेल भी। ठीक है, नहीं सॉरी सॉरी, डोमिनेंट क्यों है, डोमिनेंट डोमिनेंट इसलिए क्योंकि थर्ड जनरेशन से देखना है अपने, थर्ड में अवेलेबल है, उसी के पेरेंट्स में भी अवेलेबल है और उसी के आगे जो पेरेंट्स है उनमें भी अवेलेबल है, तो तीनों जनरेशन में है ये, किसी एक में भी एब्सेंट होता तो रिसेसिव होता। ठीक है, मगर ऐसा होता कि पहले में जनरेशन में मेल में होता और अगली जनरेशन में फीमेल्स में होता तो, हाँ तो वो भी अगर यहाँ कल्ला मेल इन्फेक्टेड होता और टू टाइम्स फीमेल आ जाती तो भी वो क्रॉस नहीं था, क्रिस क्रॉस नहीं था। क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस में क्या होता है, जैसे ये फीमेल है मेल है इसके आगे की फीमेल इन्फेक्ट होती तो, ठीक है, या मेल फीमेल और इसका मेल यहाँ पे इन्फेक्शन आता तो वो क्रिस क्रॉस था। और दूसरा चीज मैंने आपको बताया कि सेम जनरेशन में मेल और फीमेल इन्फेक्ट नहीं होंगे अंटिल अनलेस पेरेंट्स में कोई एक इन्फेक्टेड है, मेल और फीमेल दोनों इन्फेक्ट हो जाते हैं तो वो बन जाता है ऑटोसोमल, ऑटोसोमल। ठीक है, वो एलोसोमल नहीं रहेगा, एलोसोमल तब है जब क्रिस क्रॉस आएगा। क्रिस क्रॉस क्या होता है, क्रिस क्रॉस होता है जब ही मेल टू फीमेल, फीमेल ऐसे आता है, दैट इज ग्रैंड मदर टू सन टू ग्रैंड डॉटर, है ना, ग्रैंड मदर टू सन टू डॉटर, तो दिस इज फीमेल दिस इज मेल दिस इज फीमेल, जब ऐसा वाला पैटर्न बनेगा तो ये एलोसोमल आएगा। ठीक है, यहाँ पे हमने एलोसोमल टर्म नहीं यूज किया था, एक्स लिंक्ड किया था, एक्स लिंक्ड मींस इट इज एलोसोमल किसी एक, नहीं नहीं रिसेसिव डोमिनेंट में आपने देखना है थर्ड जनरेशन सेकंड जनरेशन फर्स्ट जनरेशन, ये मैं बता रही हूँ ना, इसमें थर्ड में था ट्रेट, सेकंड में भी है फर्स्ट में भी है, जब तीनों में नजर आ रहा है तो वो डोमिनेटिंग। अगर किसी एक में भी नहीं है, तीन में से अगर एक में नहीं है तो ये रिसेसिव हो जाए। ठीक है, तीन में से दो में नहीं है तो भी रिसेसिव है, तीनों में ही नहीं है तो भी रिसेसिव है, लेकिन डोमिनेट के लिए उसको तीनों में प्रेजेंट होना जरूरी है तब ये डोमिनेंट कहलाए। ठीक है, ओके, नाउ नेक्स्ट इज द क्रॉस अगेन द मैच द कॉलम्स एंड दैट वॉज ऑन द बेसिस ऑफ द सिंड्रोम्स। ओके, डाउन सिंड्रोम कौन सा होता है, डाउन सिंड्रोम दिस इज क्वेश्चन 19 ऑफ सेट ए, डाउन सिंड्रोम इज बिकॉज ऑफ एक्स्ट्रा क्रोमोसोम। ठीक है, डाउन सिंड्रोम 21 ट्राइसोमी है ना, क्लाइनफेल्टर में क्या होता है एक्स्ट्रा सेक्स क्रोमोसोम होता है, ऐसे ही होता है ना, 47 क्रोमोसोम्स आ जाते हैं ना क्लाइनफेल्टर में, एक्स एक्स वाई लिखते हैं। ठीक है, तो एक्स्ट्रा सेक्स क्रोमोसोम होगा, तो यहाँ मैच द कॉलम में दो चीजें थी, एक था प्रेजेंस ऑफ एक्स्ट्रा क्रोमोसोम, दूसरा था एडिशनल सेक्स क्रोमोसोम, मतलब तो दोनों के सेम बन रहे हैं, सिर्फ जिसने ये वर्ड पढ़ लिया सेक्स क्रोमोसोम वो क्लाइनफेल्टर को मैच करेगा और जिसने ये वर्ड नहीं पढ़ा इग्नोर कर दिया उसने गलत कर दिया इसको, समझ आया। ठीक है, तो क्रोमोसोमल एबरेशन क्या होती है, इन्वर्जन्स, डाउन सिंड्रोम इज बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ एन एक्स्ट्रा क्रोमोसोम, क्लाइनफेल्टर इज बिकॉज ऑफ एन एडिशनल सेक्स क्रोमोसोम, एंड टर्नर इज बिकॉज ऑफ एन एब्सेंस ऑफ अ सेक्स क्रोमोसोम, टर्नर में 45 हो जाते हैं है ना, एक एक्स क्रोमोसोम जो है वो कम हो जाता है, एक्स नॉट हो जाता है, एक्स नॉट हो जाता है, सो दैट इज टर्नर। ठीक है, सो रेस्ट क्वेश्चंस वी विल बी डिस्कसिंग द नेक्स्ट टाइम, एनी क्वेश्चन, 20th क्वेश्चन शिवम आपका डाउट था वो भी डिस्कस कर लेते हैं। 20th क्वेश्चन में आप मेरे से पूछ रहे थे पेपर में भी कि आपने ये डीएनए की बात हो रही है कि आरएनए की, है ना, तो दे हैव स्पेसिफाइड इन द स्टेटमेंट वेदर इट इज गोइंग विद डीएनए और आरएनए और बोथ, लिखा है देखो स्टेटमेंट में, फर्स्ट स्टेटमेंट आप मुझे बताइए करेक्ट है या नहीं है ये बताना है, बोथ डीएनए एंड आरएनए आर एबल टू म्यूटेट, इज दिस ट्रू। नेक्स्ट इज आरएनए बीइंग अनस्टेबल म्यूटेट्स एट अ फास्टर रेट, यस मैम ट्रू। आरएनए शोज कैटालिटिक प्रॉपर्टीज, ट्रू है, ट्रू अगेन। प्रेजेंस ऑफ यूरेसिल एट प्लेस ऑफ थायमिन,
दिस सूट्स द आरएनए बट नॉट द डीएनए, और यहाँ उसने स्पेसिफाई किया ही नहीं कि किसकी बात कर रहा है, तो ये गलत हो गया है ना। तो आंसर यहाँ आना चाहिए था डी, 1, 2, 3 तीनों करेक्ट है, फोर्थ रॉन्ग। ओके हाँ जी शिवम, बाकी आपके जो डाउट है, एक क्वेश्चन आपने और बोला था मुझे एयर लोब्स वाला, आई रिमेम्बर, उसके बारे में हम कल डिस्कस करेंगे। ठीक है, बस इजी क्वेश्चन रादर दोनों सेट में। मैम कल सेट ए प्लीज पहले कर, सेट बी पहले करवा देना प्लीज। ओके ओके आई विल डू दैट मैम। हमारे भी प्री बोर्ड होने की, यही प्री बोर्ड थे। हाँ जी क्या प्री बोर्ड्स हमारे होने अभी की, यही थे प्री बोर्ड। That is not, beta, that is not given to us that information. Maybe you are sitting for another pre-boards. Maybe these are considered as the pre-boards or whatsoever. You'll be given this information regarding it, right? क्योंकि मुझे लगता है कि आपको एक और practice देने की ज़रूरत है। अभी बहुत अच्छे responses नहीं आए हैं, but we don't know still, right? Okay? ठीक है। चलो। So anybody else having any questions or doubts, you please go through your question papers. Direct forward, if you have any questions, doubtful, then we can discuss it here with the calculative and every part like that, okay? But please go through the question paper once again, right? That is your practice again if you are going through it, okay? So, anything else?